ओझड़ी के मुतालिक लोगों के सवालात बार बार आते हैं कि हजरत ओझड़ी खाना जायज़ है या नाजायज़ है। आज इसी के हवाले से ये वीडियो आपके सामने मैं रख रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिए और समझ लीजिए। ओझड़ी के मुतालिक उलमाए किराम में दो गिरोह हैं। कुछ हजरात ये कहते हैं कि ओझड़ी खाना मुबाह है, यानी हलाल है, खा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। और कुछ हजरात ये कहते हैं कि ओझड़ी खाना हलाल नहीं है। आला हजरत इमाम इश्क व मोहब्बत सरकार अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वा का जो मौक़िफ़ है वो यही है कि ओझड़ी खाना जायज़ नहीं है। ओझड़ी खाने के हवाले से सरकार आला हज़रत अलैहि रहमत व रिज़वा फरमाते हैं कि ओझड़ी खाना मकरूह तहरीमी है, करीब बहराम है। ख्वाह कुर्बानी का हो या गैर कुर्बानी का हो, ख्वाह किसी भी जानवर का हो, ओझड़ी है तो बहरहाल फरमाया जाता है कि वो मकरूह तहरीमी है। आला हज़रत ने तकरीबन 22 चीज़ों को शुमार करवाया है। जो हलाल जानवर हैं उनमें 22 चीज़ें ऐसी हैं कि जो या तो खाना हराम है या मकरूह है या ममनू है। उन्हीं में से एक ओझड़ी भी है, जैसा कि फतावा रज़विया जिल्द 20 सफ़ा नंबर 240 पर तफसील के साथ मौजूद है। मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी अलैहि रहमत व रिज़वा फतावा फैज़ुर रसूल में कई जगहों पर आपने ये इरशाद फरमाया है कि ओझड़ी मकरूह तहरीमी है, यानी ओझड़ी को मकरूह तहरीमी लिखा है। लिहाजा मुसलमान को ये चाहिए कि ओझड़ी अपने लिए इस्तेमाल में ना लाएं, यानी ना खाएं। जहां तक बात ये पूछी जाती है कि क्या कुर्बानी के जानवर की ओझड़ी गैर मुस्लिम को दे सकते हैं या नहीं, वो अगर मांगने आए तो उनको दे सकते हैं या नहीं, तो इसके हवाले से आला हज़रत सरकार फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वा फरमाते हैं कि ओझड़ी ये मुसलमानों के लिए हलाल नहीं है। जहां तक बात गैर मुस्लिम की है तो अगर वो मांगने आते हैं तो उनको आप दे सकते हैं ओझड़ी। अगर वो नहीं मांगते हैं, आप खुद देना चाहते हैं तो भी दे सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। कुर्बानी के जानवर का गोश्त देना गैर मुस्लिम को मना किया गया है। ओझड़ी हमारे लिए जायज़ नहीं है, हमारे लिए हलाल नहीं है। अगर वो लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, आप उन्हें देना चाहें तो दे सकते हैं। ये सरकार आला हज़रत अलैहि रहमत व रिज़वा का मौक़िफ़ है। लेकिन बाज़ हज़रात ने इसमें बहुत खिफ़्फ़त पैदा की है और वो हज़रात ये कहते हैं कि ओझड़ी खा सकते हैं। बहरहाल दोनों गिरोह जो उलमा के हैं, दोनों के पास अपनी अपनी दलीलें हैं। हमारा मौक़िफ़ तो वही है जो सरकार आला हज़रत अलैहि रहमत व रिज़वा का है कि ओझड़ी खाना दुरुस्त नहीं है।